नमस्ते नमस्ते, गुड इवनिंग एवरीवन। वी विल जस्ट वेट फॉर 2-3 मिनट्स फॉर पीपल टू जॉइन इन। Hello, Dr. Chogle. हेलो, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। आर यू एट द पटेल सेंटर टुडे और? यस यस सर। ओके। सो डू यू वर्क विथ लाइक ऑल कैंसर्स और डू यू लाइक वर्क विथ एनीथिंग स्पेसिफिक लाइक दैट और इन जनरल और? We work with all types of cancer patients. Okay. We also work with CanKids for pediatric cancer patients. Right. They have outreach there on the ground floor. You know that the right. CanKids. Yes. I do know about that. Yeah. And then we also worked with VCare. Mm-hmm. Dr. Vannaji. I mean Vannaji. Yeah. Last year we helped Dr. Sanger and Dr. Sanger to get COVID tests for patients. Okay, that's good. Yeah, Dr. Manju Sanger. Yes, she does a great job with all hematolymphoid and the lymphoma. For hematology patients, yeah. So I'm hoping now, recently our Mumbai numbers are coming down in COVID, so I hope we are past that. It was tough 2 years for everybody. Yeah, there's a new variant in Europe, but we don't know if it's contagious or not. Yes. You want to start, Krishna? Yeah. Namaste, namaste, good evening. Thank you everyone for joining us today for live webinar on breast cancer awareness. I'm Krishna Darya, Program Director at Relief from Cancer, PJMF. And with me joining us from the US, Mr. Sandeep Jariwala, who is the founder of RFC and PJMF. He's also a board member of CanKids and KidsCan Mumbai, which is a pan-India organization. I would also like to welcome and thank all our dedicated team members, Meenakshi Ben Patel, Chintan Bhai Poonawala, Dipesh Bhai Modi, Sweety Ben Javeri, Yashaswi Jariwala, Rashmin Monpara, Malti Ben, and Sahil Rathod for the constant support. And thank you everyone for whoever is joining us. Please keep spreading the message and ask others to join as well. Let me talk about our organization. Relief from Cancer PJMF was set up in 2017 as a private charity organization, which is based in Surat, Gujarat. Our main goal is to provide financial and emotional support for holistic care to pediatric as well as adult cancer patients and their families for diagnostics, chemotherapy, radiation, surgery, psychological, nutritional, and palliative care. We also provide assistance with accommodation, transportation, and nutrition. Most of our patients, हमारे कई सारे patients South Gujarat से हैं, कई patients Maharashtra, Rajasthan, Madhya Pradesh, कई जगहों से आते हैं Surat में treatment के लिए और हमें उनकी मदद करते हैं. PJMF ने partner किया है CanKids KidsCan, जो कि pediatric cancer patients को support करते हैं. रिलीफ फ्रॉम कैंसर जो कि यूएस बेस्ड नॉन प्रॉफिट है एडल्ट कैंसर केयर सर्विसेज के लिए, एलिम इंडिया जो कि पैलेटिव केयर प्रोवाइड करता है, और नव्या केयर एक्सपर्ट ओपिनियंस के लिए हमने पार्टनर किया है. जब से हमने स्टार्ट किया है तब से लेकर अभी तक हमने 2700 कैंसर पेशेंट्स की मदद ऑलरेडी कर चुके हैं हम थ्रू डिफरेंट प्रोजेक्ट्स. Like relief from cancer, financial assistance for diagnostics and treatment, CanKids Surat pediatric cancer support, Manobal for individual and group counseling, RFC breast cancer awareness, RFC transportation, accommodation and nutrition program, RFC palliative care, RFC expert opinions, and RFC Sahai helpline. As we have observed the rising numbers of breast cancer cases, and with our limited resources,
वी आर फोकसिंग ऑन प्रोवाइडिंग मैक्सिमम सपोर्ट टू ब्रेस्ट कैंसर पेशेंट्स. हम सारे कैंसर पेशेंट्स की मदद करते हैं, पर अभी हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं ब्रेस्ट कैंसर पेशेंट्स के लिए. सिंस वुमेन आर एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ द फैमिली एंड सोसाइटी, सच अ लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज कैन कॉज अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन द फैमिली एज वेल एंड द केयर टेकर्स. टू एम्पावर वुमेन एंड हेल्प देम री इंटीग्रेट इन द सोसाइटी, वी फोकस ऑन हैंड होल्डिंग ब्रेस्ट कैंसर पेशेंट्स फ्रॉम डायग्नोसिस टू देयर सर्वाइवल. On that note, as we know, October is the Breast Cancer Awareness Month. ये स्तन कैंसर अवेयरनेस का महीना है. इसकी जानकारी हमें देने के लिए हमारे साथ डॉक्टर भी है. ब्रेस्ट कैंसर फास्टेस्ट ग्रोइंग कैंसर है. इन 2020 देर वर 2.3 million women diagnosed with breast cancer. As of the end of 2020, there were 7.8 million women alive who were diagnosed with breast cancer in the past 5 years, making it the world's most prevalent cancer. These are the WHO statistics, and we can see ki kitni tezi se breast cancer badh raha hai aurton mein. That is why we at RFC are trying to focus on raising breast cancer awareness among women. Early diagnosis can save lives. जितना जल्दी निदान होता है उतने जान बच सकते हैं. इसके लिए बहुत ज़रूरी है हम जाने कि क्या साइंस है, क्या सिम्टम्स है ऑफ ब्रेस्ट कैंसर, और कैसे घर पे भी जांच कर सकते हैं, और अगर हमें लगे कब जाके डॉक्टर से हमें बात करनी चाहिए. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हमारे ब्रेस्ट के बारे में कोई भी तकलीफ हो उसे छुपाना नहीं चाहिए, हमें डॉक्टर को ज़रूर बताना चाहिए ताकि डॉक्टर हमें सही गाइडेंस और सलाह दे सकते हैं. तो टुडे विद अस वी आल्सो हैव डॉक्टर कुरातुल्लाइन चोगले, हु हैज डन एमबीबीएस एमएस इन जनरल सर्जरी. ही हैज आल्सो डन फेलोशिप इन ब्रेस्ट सर्जिकल ऑन्कोलॉजी फ्रॉम टाटा मेमोरियल सेंटर मुंबई. ही इज करंटली वर्किंग एज असिस्टेंट प्रोफेसर इन टाटा मेमोरियल सेंटर. She has a special interest in breast oncoplastic surgeries and young women's breast cancer, and she's very passionate about breast cancer awareness. She's also an author with multiple publications in peer-reviewed journals. So today she will be facilitating the session. Thank you so much, Doctor, for sparing time and helping us join in the mission of spreading awareness about breast cancer. All the audience, please stay with us. And if you have any questions, please keep dropping your questions in the comment box. After the session, we'll ensure that you get your answers. So now I request Dr. Kuratulain to take over and share the signs and symptoms of breast cancer. I just want to confirm, so I'll give the rest of the talk in Hindi, right, for everybody to understand. Yeah. Yes. Yeah, that's fine. Yeah, thank you, and thank you for inviting me. Really, from cancer and PGMF, and if we can just share the slides, please. Can we make that full screen, or is it displayed as the full screen, or I can see the slides on the side as well? That's why. Namaskar, main Dr. Kuratulain Chogle Mumbai se, Tata Memorial Hospital se, aur जैसे हम सब जानते हैं, ये अक्टूबर का महीना जो है वो ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ माना जाता है विश्व भर में भी और भारत में भी. जो ब्रेस्ट कैंसर की अवेयरनेस है केवल इसी महीने तक हमें सीमित नहीं रखनी चाहिए. जो जानकारी हम इस महीने में पाते हैं वो हमें पूरा वर्ष अपने साथ लेकर चलना है. अभी भारत में भी और पूरे विश्व में भी ब्रेस्ट कैंसर जो है महिलाओं में नंबर वन कैंसर बन गया है, और इसकी जानकारी होना, इससे जागरूक होना हमारे लिए बहुत जरूरी है.
और जैसे हम आगे की जो आने वाली स्लाइड्स हैं उसमें देखेंगे कि हम उसके बारे में कैसे सतर्क रह सकते हैं, हम उसके बारे में कैसे जानकारी पा सकते हैं, हम अपने आप को महीने में एटलीस्ट एक बार कैसे चेक करते हैं या तपास करते हैं खुद के स्तन का, और उसके जो लक्षण है कैंसर के वो क्या है। ऐसे हम आगे आने वाले एक घंटे में इस पे चर्चा करेंगे। कैन आई हैव द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो पूरे विश्व में 2020 में 2 मिलियन के ऊपर ब्रेस्ट कैंसर के केसेस पाए गए हैं। महिलाओं में जो है कैंसर से मृत्यु का ये सबसे बड़ा कारण है, और पिछले कुछ सालों में धीरे धीरे इसकी जो शंका है, जो नंबर्स हैं, वो बढ़ते ही जा रहे हैं। और हमें इसकी जानकारी होना, स्पेशली भारत में जो महिलाएं हैं वो यंगर एज ग्रुप में इनमें ये बीमारी पाई जाती है, तो हम जो हमारा यंगर पॉपुलेशन है उसको भी इसके बारे में जागरूक करना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, अगली स्लाइड। जो भारत में सॉरी द प्रीवियस वन, भारत में जो हमारे शहर हैं उनमें से 22 में से एक महिला में ये बीमारी पाई जाती है, और जो हमारे ग्रामीण इलाका है या जो रूरल इंडिया बोलते हैं वहां पे 64 में से एक महिला को ये बीमारी होती है। पर जैसे अगर हम यूनाइटेड स्टेट्स देखें या अमेरिका देखें तो 8 में से एक महिला को ये बीमारी हो सकती है, जो बहुत बड़ा नंबर है। अभी हमारे देश में ये बीमारी इतनी बड़ी नहीं है, पर हमारी पॉपुलेशन ज्यादा है और हमारी पॉपुलेशन यंगर है। और अगर आप चौथी लाइन में देखें तो मैंने ये लिखा है कि लोकली एडवांस केसेस जो भारत में हैं वो 35-40% पाए जाते हैं। ये फिगर जो है, ये नंबर हमको बदलना है। अगर हम अपनी बीमारी को जल्दी पकड़ पाएंगे, जल्दी डिटेक्ट कर पाएंगे और डॉक्टर के पास जल्दी समय पर जाएंगे तो इलाज भी बेहतर होगा और उससे जो रिकवरी होती है वो भी बेहतर होगी। नेक्स्ट प्लीज। अब कुछ साल पहले जैसे 2012 में जो सर्वाइकल कैंसर होता है, जो बच्चेदानी का मुंह का कैंसर होता है, वो भारत में सबसे कॉमनस्ट कैंसर था, पर अब ब्रेस्ट कैंसर ने उसको पीछे छोड़ दिया है। और स्तन का कैंसर अब सबसे कॉमनस्ट कैंसर बन गया है महिलाओं में, और सर्वाइकल कैंसर जो है वो अभी सेकेंड कॉमनस्ट कैंसर है। पर सर्वाइकल कैंसर के लिए हमारे पास एक नेशनल स्क्रीनिंग प्रोग्राम है जो अभी तक हमारे देश में स्तन के कैंसर के लिए नहीं शुरू हुआ है, इसलिए जागरूक होना और भी जरूरी है। नेक्स्ट प्लीज। तो इस स्लाइड से जो है हम स्तन में होने वाली दर्द की बात करेंगे, पर इससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी। अक्सर जब क्लिनिक में हमारे पास लेडीज आती हैं या महिलाएं आती हैं, वो कहती हैं कि गांठ में दर्द नहीं हुआ तो हमने कुछ नहीं किया इसके बारे में। तो अगर आपके गांठ में दर्द नहीं होता है, ये खतरे की घंटी है। आपको जब भी कोई स्तन में गांठ लगे तो जरूरी नहीं कि वो कैंसर की गांठ हो, पर उसकी जांच करना वो जरूरी है। तो अभी हम ब्रेस्ट में होने वाले दर्द की बात करेंगे या स्तन में होने वाली दर्द की बात करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड नेक्स्ट प्लीज। तो ब्रेस्ट में या स्तन में कब कब दर्द हो सकता है? तो अगर आपकी जो मासिक है या माहवारी के समय आपको स्तन में दर्द हो सकता है, जिन महिलाओं में उनका जो है मेंसेस है या माहवारी है जो बंद होने वाली है उनमें हो सकता है, या कुछ जो एक्सटर्नल हार्मोन थेरेपी लेती हैं उनमें हो सकता है, या कभी कभी केवल जो स्तन का वजन होता है उससे आपको दर्द हो सकता है, या अगर आप अच्छी सपोर्टिव गारमेंट या सपोर्टिव ब्रा नहीं पहन रहे हो उसके कारण हो सकता है। जो जिनका बच्चा छोटा है, जो स्तनपान कर रहे हैं या ब्रेस्ट फीड कर रहे हैं, उनमें जो है स्तन का इन्फेक्शन हो सकता है, जिसको मैस्टाइटिस या ब्रेस्ट एब्सेस बोलते हैं, तो इसके कारण दर्द हो सकता है। या कभी कभी जो कारण है वो बिल्कुल भी स्तन से रिलेटेड नहीं होगा। आपको जैसे छाती में दर्द है या मांसपेशियों का दर्द है, इसके वजह से आपको लगेगा कि आपके स्तन में दर्द हो रहा है, पर ये कभी कभी रिलेटेड कॉजेज नहीं होते हैं। और जब दर्द होता है तो यूजुअली जो है ये नॉन कैंसरस कॉज या जो बिनाइन बीमारियां होती हैं उनके कारण होता है। अनलेस बहुत एडवांस स्टेजेस में ब्रेस्ट कैंसर के आपको दर्द हो सकता है, पर अगर दर्द होता है तो यूजुअली ये खतरे की घंटी नहीं है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अब जैसे हम आपको आगे आने वाली कुछ स्लाइड्स में बताएंगे कि जो स्तन का कैंसर है उसकी क्या क्या शंकाएं हैं और क्या क्या लक्षण हैं, और ये हमें हमेशा ध्यान में रखना है। महीने में एक बार अपने आप को जरूर चेक करना है, स्पेशली आपका मासिक या महीना खत्म होने के बाद आपको 1 वीक लेटर, एक हफ्ते बाद आपको अपने स्तन का खुद जांच करना है। वो भी आगे आने वाले स्लाइड में आपको बताएंगे, पर पहले कैंसर के लक्षण क्या होते हैं वो देख लेते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो अगर स्तन में आपको गांठ लगे या आपकी चमड़ी में आपको कोई दाने दाने जैसा चेंजेस या कोई भी अलग लगता है आपको आपकी चमड़ी में, तो वो देखना है। या तो फिर आपका निपल जो है अंदर की ओर खींचा हुआ लगता है,
या आपके निपल से खून या पानी गिरता है तो ये भी कैंसर के लक्षण हो सकते हैं। या तो कभी कभी निप्पल के ऊपर घाव जैसा होता है, या तो फिर आपके बगल में आपको एक गांठ लगेगी, तो ये सारे कैंसर के लक्षण हो सकते हैं। नेक्स्ट प्लीज। यही जो मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया वही बहुत, ये हमें अपने जो है जहन में बात बिठा लेनी है कि अगर गांठ है, अगर आपके चमड़ी में कोई चेंज है या कलर में उसके चेंज है, या तो फिर आपके निपल से पानी या खून गिरता है, तो फिर आपको आपके डॉक्टर से जाके मिलना है और इसकी जांच करवानी है। नेक्स्ट प्लीज। तो कुछ जो है इसके लक्षण होते हैं जो प्राइमरी ट्यूमर होता है उसके कारण होते हैं, तो आपके चमड़ी में चेंज हो सकती है, या आपके स्तन में गांठ हो सकती है, या निपल से खून या पानी गिर सकता है, या कभी कभी कोई भी लक्षण नहीं होता है कैंसर का, और केवल जब आप आपके डॉक्टर के पास गए हैं, एक एनुअल मैमोग्राम कराया है, जो स्तन का एक्सरे होता है, तब आपको इससे जब आपको आपके कैंसर का पता चल सकता है, तो ये सब ध्यान में रखना है। नेक्स्ट प्लीज। कुछ जो होती हैं वो बगल में गांठ होने के कारण आपको आपके जो है कैंसर का आपको पता चल सकता है, या फिर जिस जिस स्तन के में आपको कैंसर है उस हाथ में सूजन हो सकती है, तो ये कैंसर का लक्षण हो सकता है। नेक्स्ट प्लीज। तो एक जो लास्ट सेक्शन है जिसमें हम कहते हैं कि आपको चौथे स्टेज की बीमारी है, पर ये 10% से कम पेशेंट्स में पाया जाता है, पर ये भी हमें सतर्क रहना चाहिए, जागरूक रहना चाहिए कि ये भी कैंसर के लक्षण हो सकते हैं, कि आपके हड्डियों में दर्द हो, या आपको सांस लेने में दिक्कत हो, या फिर आपको पीलिया हो जाए, तो ये बहुत रेयरली होता है, पर ये भी कैंसर के लक्षण हो सकते हैं। नेक्स्ट प्लीज। अभी हमें किन किन कारणों से स्तन का कैंसर हो सकता है, तो कुछ तो कारण ऐसे हैं जिनके बारे में हम कुछ नहीं कर सकते, जिनको हम नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स बोलते हैं, और कुछ कारण ऐसे हैं जिनके बारे में हम कुछ कर सकते हैं, जैसे हमारी पर्सनल कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस हैं, या फिर स्तनपान करना है, या जो पहली उम्र जब आपको आपका पहला बच्चा होता है, इन चीजों के बारे में हम कुछ कर सकते हैं, जिनके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। जैसे मैंने बताया कि महिला होना ही अपने आप में एक रिस्क फैक्टर है स्तन के कैंसर के लिए, पर अगर आप पुरुष हैं या आदमी हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपको ये बीमारी नहीं हो सकती, पर अगर 99 औरतों को होती है तो उसमें से एक पुरुष को ये बीमारी हो सकती है, तो ये भी हमें ध्यान में रखना है। कॉमन नहीं है इतना, पर सामान्य नहीं है, पर हमें इसके बारे में भी सतर्क रहना जरूरी है। फिर बढ़ती हुई उम्र, तो जैसे उम्र बढ़ती जाती है आपका कैंसर होने का रिस्क बढ़ता है, पर भारत में जैसे मैंने आपको पहले बताया थोड़ी यंगर एज ग्रुप में ये बीमारी पाई जाती है, ना कि विदेश में 60 के ऊपर पाई जाती है, हमारे देश में 50 से नीचे में भी ये बीमारी ज्यादा पाई जाती है। नेक्स्ट प्लीज। अब कुछ कारण ऐसे होते हैं कि जिनके परिवार में ये बीमारी हो चुकी हो, पर ये 5 से 10% कैंसर ऐसे होते हैं जिन्हें हेरिडिटरी ब्रेस्ट कैंसर बोला जाता है, तो यदि आपके परिवार में किसी एक व्यक्ति को कैंसर हुआ हो, या फिर अगर दो परिवार के मेंबर्स हैं जिन्हें ये बीमारी हुई हो, या फिर परिवार में किसी पुरुष को ये बीमारी हुई हो, तो आपका रिस्क थोड़ा ज्यादा होता है। पर आपको दो जो है जीन्स हैं जिनके बारे में हमें जानना जरूरी है, जो है BRCA1 और BRCA2, तो 20% जो पारिवारिक स्तन का कैंसर होता है उसमें ये पाई जाती हैं, तो इसके बारे में केवल हमें पता होना चाहिए कि ऐसा भी कुछ होता है। नेक्स्ट प्लीज। फिर जो है जो वेस्टर्न लोग होते हैं या जिन्हें हम वाइट्स कहते हैं, उनमें ये बीमारी ज्यादा होती है, या फिर आपको कोई बिनाइन जो है ब्रेस्ट की कंडीशन है या कोई गांठ है, तो आपका रिस्क थोड़ा बढ़ जाता है। फिर जो महिलाएं जिनको माहवारी या मासिक कम उम्र में, 12 साल से कम उम्र में शुरू होता है, उनमें ये होने का रिस्क ज्यादा होता है, या तो फिर आपका जो 55 के बाद अगर आपके मेंसेस है वो बंद हो जाते हैं, तो भी आपको, क्योंकि हार्मोन एक्सपोजर ज्यादा होता है, तो आपको ये बीमारी होने का चांस ज्यादा है। फिर कुछ बच्चे जिन्हें बचपन में लिम्फोमा नामक की बीमारी होती है, जो हमारे बॉडी में लिम्फ नोड्स होते हैं उसका कैंसर होता है, उनको अगर छाती में रेडिएशन दिया जाता है बचपन में, तो उनमें बड़े होकर जब अडल्टहुड में ये ब्रेस्ट कैंसर होने का उनमें भी चांस होता है। नेक्स्ट प्लीज। अब हम उन कारणों के बारे में बात करेंगे जिनके बारे में हम कुछ कर सकते हैं, जिनको हम चेंज कर सकते हैं और आगे जाके अपनी लाइफस्टाइल को बेहतर कर सकते हैं। तो जैसे कि अभी बहुत सारी महिलाएं ज्यादा से ज्यादा पढ़ रही हैं, ज्यादा काम कर रही हैं, स्पेशली शहरों में भी, और हमारे ग्रामीण इंडिया में भी काफी लोग काम करते हैं,
तो जो है पहला बच्चा जब होता है वो उम्र अभी बढ़ती बढ़ती चली जा रही है, पर पहला बच्चा अगर 30 साल की उम्र से पहले हो तो ये हमें कैंसर से हमारी रक्षा करता है। और अगर हम बच्चों को अपना दूध पिलाते हैं, एटलीस्ट 1 साल तक बच्चे को दूध पिलाना है, तो इससे हमें कैंसर से प्रोटेक्शन मिल सकती है, रक्षा मिल सकती है। और जो है गर्भ निरोधक गोलियां, उनका अगर 10 साल से ऊपर उपयोग किया जाए तो फिर कैंसर का रिस्क बढ़ जाता है। या तो फिर जब महिलाओं में जब मेंसेस बंद हो जाते हैं तो उन्हें कुछ ज्यादा पसीना आता है, उनका मूड खराब होता है, या उनको सोने में दिक्कत होती है, तो वो एक्सटर्नल हॉर्मोन्स लेते हैं, इससे भी हमें कैंसर होने का रिस्क बढ़ता है। पर हमारे देश में इसका उपयोग उतना ज्यादा नहीं होता, पर गर्भ निरोधक गोलियां यूज की जाती हैं और इसका ध्यान रखना चाहिए कि ज्यादा समय तक ना ली जाए। नेक्स्ट प्लीज। और खाने में ज्यादा तेल वाला खाना खाना, या फिर ज्यादा जो फैटी फूड्स होते हैं, या अपने खाने में फाइबर कम लेना, ये सब हानिकारक होता है। या वजन आपका जो है एक बॉडी मास इंडेक्स होता है, अगर वो 30 से ज्यादा है तो फिर ये आपके लिए हार्मफुल होता है। स्पेशली जिन औरतों में महावारी बंद हो गई हो, उनमें जब वजन बढ़ता है तो ये भी हार्मफुल होता है। तो हमें ध्यान रखना है कि हानिकारक होता है, और हमें ये ध्यान रखना है कि हम ये जितना हो सके वजन बढ़ने से रोकना है। और हमें व्यायाम करना है, एक्सरसाइज करनी है, एटलीस्ट 3 घंटे से ज्यादा हर हफ्ते में, और ज्यादा से ज्यादा फल खाने हैं, और सब्जियां भी खानी है, और शराब या मदिरा का उपयोग कम करना है। नेक्स्ट प्लीज। अब जो है ब्रेस्ट कैंसर या स्तन के कैंसर का निदान कैसे होगा, या डायग्नोसिस कैसे करते हैं, उस बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट प्लीज। अब इसमें ये 3 जो तत्व हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो आप अपने डॉक्टर के पास जाएंगे जो आपके स्तन का एग्जामिनेशन करते हैं या तपास करते हैं, तो अगर उसमें कोई गांठ हो या अबनॉर्मैलिटी हो तो वो आपको अल्ट्रासोनोग्राफी और या मैमोग्राफी के लिए भेजेंगे, तो जिसको इमेजिंग के अंडर आएगा। और अगर उसमें भी कुछ हमको मिलता है कि कुछ गांठ है या कोई प्रॉब्लम या कोई अबनॉर्मैलिटी है, तो उसकी एक बायोप्सी की जाएगी जिसका रिपोर्ट हमें पैथोलॉजिस्ट देंगे, और जिससे आपका डायग्नोसिस जो है वो कन्फर्म होता है। नेक्स्ट प्लीज। तो जैसे मैंने आपको बताया, तो आप जब डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो 2 पोजीशन में जो है, कभी लेटे हुए पोजीशन में, फिर आपको बिठा के आपके स्तन का जांच करते हैं और आपकी बगल का जांच करते हैं। और कुछ अगर उनको अब नॉर्मल लगता है, कोई गांठ लगती है या निपल में से खून या पानी आता है, तो आगे आपको टेस्ट के लिए भेजा जाएगा। नेक्स्ट प्लीज। अब ये है स्तन का एक्सरे, ये एक बहुत अच्छी इन्वेस्टिगेशन है जिससे काफी कुछ पता चल सकता है। तो आपकी जो है ब्रेस्ट को एक कैमरा यूनिट होता है, फिर एक एक्सरे बीम होती है, और एक फिल्म प्लेट होता है, तो जिसमें ब्रेस्ट को बीच में रख के पहले ऊपर से दबाया जाता है और फिर साइडवेज भी दबाया जाता है, ताकि कोई भी जो ब्रेस्ट का एरिया है या भाग है वो मिस ना हो, स्तन का भाग कोई भी मिस ना हो। नेक्स्ट प्लीज। आपकी जो एक्सरे या स्तन के एक्सरे की फिल्म्स होंगी वो कुछ इस प्रकार नजर आएंगी। जो आपको सफेद सफेद ज्यादा सफेद भाग लग रहा है वो आपका हो सकता है आपके स्तन में इस ट्यूमर कुछ इस प्रकार दिखे। नेक्स्ट प्लीज। इसमें भी जैसे ब्रेस्ट को दूसरे एंगल से देखा जा रहा है, ताकि और कोई जो है आपके मसल्स है या आपके बगल में जो गांठ है वो मिस ना हो जाए। नेक्स्ट प्लीज। अब जो है इंटरनेशनल कुछ गाइडलाइंस हैं या स्क्रीनिंग गाइडलाइंस है जो मैमोग्राफी के लिए, विदेश में जो भी 50 साल के ऊपर महिलाएं होती हैं उनको ब्रेस्ट कैंसर के लिए मैमोग्राफिक स्क्रीनिंग की जाती है। तो 50 साल से ऊपर जो महिलाएं होती हैं, और 75 के बाद इस मैमोग्राफी जो इन्वेस्टिगेशन है या एक्सरे है स्तन का, उसका इतना ज्यादा उपयोग नहीं है। पर जैसे 40 और 50 साल के बीच में जो महिलाएं हैं जिनमें जेनेटिक रिस्क होता है या फैमिली हिस्ट्री होती है, जिसको हाई रिस्क पॉपुलेशन बोलते हैं, उनकी स्क्रीनिंग की जाती है एक्सरे मैमोग्राफिक द्वारा। नेक्स्ट प्लीज। कभी कभी आपके स्तन में कोई गांठ नहीं लगेगी, पर आपके ऐसे कैल्शियम के ये डिपॉजिट होते हैं जिनको कैल्सिफिकेशन बोला जाता है, तो ये भी पाया जा सकता है। कभी कभी प्री कैंसर भी होता है, कभी कैंसर की भी गांठ हो सकती है। नेक्स्ट प्लीज। जो आपको हाथ को ना लगे पर मैमोग्राफी पे वो पकड़ी जाती है, तो इसीलिए ये बहुत एक अच्छा टेस्ट है, बहुत वैल्यूबल टेस्ट है। और कभी कभी जो है गठान है या जो बीमारी है वो आपके स्तन में एक से ज्यादा भाग में भी हो सकती है, तो ये बस इस पिक्चर से हमें केवल यही पता चलता है। नेक्स्ट प्लीज।
अब जो अगर हमें कोई अबनॉर्मैलिटी या कोई गांठ मिली है स्तन में, तो इसका हम टेस्ट कैसे करते हैं? तो एक है जिसे हम फाइन नीडल एस्पिरेशन साइटोलॉजी बोलते हैं, जिसमें एक सिरिंज द्वारा एक सुई की तपास से आपके वो सेल्स हैं वो एक स्लाइड पे लिए जाते हैं और टेस्टिंग के लिए भेजे जाते हैं। और जो अगला है जिसे हम कोर बायोप्सी या ट्रू कट बायोप्सी बोलते हैं, जिसमें उस गठान का एक बड़ा टुकड़ा लिया जाता है, जिससे हमें थोड़ी ज्यादा जानकारी उस ट्यूमर के बारे में मिलती है, जैसे कि उसका हार्मोन रिसेप्टर स्टेटस क्या है, कैंसर है या प्री कैंसर है, इससे हमें ज्यादा जानकारी होती है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपको जो है माइक्रोस्कोप के अंदर जो ट्यूमर है वो देखा जाता है और हमें डायग्नोसिस जो है वो कंफर्म होता है, और कुछ इस ट्यूमर के बारे में जो हमें आपके इलाज में मदद कर सके ऐसे फैक्टर्स या क्लूज मिलते हैं। नेक्स्ट प्लीज। तो स्क्रीनिंग द्वारा क्या हम बीमारी को अर्ली डिटेक्ट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लीज। तो जो है अर्ली डिटेक्शन क्यों जरूरी है? अगर हम जागरूक होंगे इस बीमारी के बारे में, या वी विल बी ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस या जागृति हमारी महिलाओं में ज्यादा होगी, तो हम इसको कायदे से ट्रीट कर सकते हैं, इसका इलाज बेहतर कर सकते हैं और आउटकम भी फिर बेहतर होगा। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि या तो आपके स्तन में गांठ होना या पूरी स्तन का सूजन होना, या तो आपकी चमड़ी में कोई चेंजेस होनी, या आपके निप्पल अंदर की तरफ चली जाती है, या तो फिर निप्पल से खून या पानी आना, या निप्पल पे कोई घाव हो जाना, या तो फिर आपके बगल में एक गांठ हो, तो ये सब कैंसर के लक्षण होते हैं और हमें ये बिल्कुल इसके बारे में कोई लापरवाही नहीं कर सकते। ये सारी खतरे की घंटियां हैं और हमें अपने लिए खुद जागरूक होना है और अपने परिवार में जो दूसरे मेंबर हैं उनको भी हमें जागरूक करना है। नेक्स्ट प्लीज। अभी जो है स्क्रीनिंग होती है ब्रेस्ट कैंसर की, तो ये किस प्रकार से होती है? तो एक तो है कि हम अपने स्तन का खुद एग्जामिनेशन करें, या तो फिर हम डॉक्टर के पास जाके एग्जामिनेशन करवाएं, जिसे क्लिनिकल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन बोलते हैं, या तो जैसे मैंने आपको मैमोग्राफी के बारे में बताया, जो स्तन का एक्सरे है वो भी एक अच्छी इन्वेस्टिगेशन है। नेक्स्ट प्लीज। तो जो मैमोग्राफी है या स्तन का एक्सरे है, जो महिलाएं 50 से ऊपर होती हैं, जिनकी मासिक बंद हो चुकी होती है, उनमें ये ज्यादा यूजफुल होता है या ज्यादा बेहतर पाया जाता है। और पर भारत में जो है, मैंने आपको बताया कि 40 या 50 के नीचे जो है हमारी पॉपुलेशन, उसमें ये कैंसर ज्यादा पाया जाता है, जहाँ के विदेश में 60 के बाद में ये कैंसर ज्यादा पाया जाता है। इसलिए भारत के लिए शायद मैमोग्राफी आइडियल नहीं है स्क्रीनिंग के लिए। तो अगर हम ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन करें और क्लिनिकल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करें, तो ये हमें अर्ली डिटेक्शन में ज्यादा फायदेमंद हो सकता है। नेक्स्ट। अब हम ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन के बारे में बात करेंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपकी पीरियड्स है या मेंस्ट्रुअल साइकिल है, अगर वो खत्म हो जाता है, तो एक हफ्ते बाद आपको हर महीने में एक फिक्स तारीख को अपने स्तन की जांच खुद करनी है। तो ये कैसे की जाती है? तो या तो आप बाथरूम में या कहीं पे भी एक मिरर के सामने आपको अपने जो है टॉप है या कुर्ता है और अपनी ब्रा को निकाल के एक मिरर के सामने खड़ा रहना है। फिर आपको अपने दोनों हाथ अपने दोनों स्तन के साइड में रख के देखने हैं कि दोनों जो स्तन है वो एकमात्र हैं, उनमें कोई चेंजेस नहीं है। फिर अपने हाथ सिर के पीछे लेके भी देखना है कि कोई चमड़ी में कोई चेंजेस नहीं आते हैं, या कहीं पे भी जो है गठान के कारण आपकी चमड़ी अंदर की ओर नहीं खींच रही है। और फिर आपको अपनी बगल का भी जांच करना है कि बगल में कोई गठान तो नहीं लग रही है। नेक्स्ट प्लीज। तो जैसे आपको बताया, तो जब भी हम एग्जामिन करते हैं तो हाथ को ऐसे सीधे रखना है, उसके पिंचिंग जो एक्शन होता है वो नहीं करना है। सीधे हाथ से आपको अपनी जांच पूरी यहाँ से क्लेविकल से जो कॉलर बोन होती है उससे नीचे बगल तक करनी है, छाती के बीच तक करनी है, और फिर नीचे हड्डियां जो है रिब्स तक आपको अपने स्तन की जांच करनी है। नेक्स्ट प्लीज। ये भी उसी में आपको सेम ही बात पता चलती है इससे भी, पर जैसे निप्पल है उसको भी चेक करना है कि उसमें से कोई फ्लूइड नहीं आ रहा है, या पानी नहीं आ रहा है, या खून नहीं आ रहा है, और फिर बगल की भी आपको जांच करनी है कि कोई उसमें गांठ नहीं हो। नेक्स्ट प्लीज। एक ये जो है पढ़ाई हमारे देश में हुई थी, और जो ब्रिटिश मेडिकल जर्नल है उसमें जनवरी के महीने में 2021 में ही ये पब्लिश हुई है। तो ये जो पढ़ाई है टाटा मेमोरियल द्वारा ही, हमारे एक बहुत सीनियर प्रोफेसर हैं जिन्होंने मुंबई में अराउंड 1.5 लाख महिलाओं में ये की थी, और 20 वर्ष के ऊपर ये पढ़ाई की गई है। तो उसमें ये पाया गया था कि अगर आप ट्रेंड प्रोफेशनल के पास जाएं, ये डॉक्टर नहीं थे पर प्राइमरी हेल्थ केयर वर्कर थे, जिन्होंने स्तन की जाँच करना उनको सिखाया गया था,
और इन्होंने जो है हमारी लेडीज हैं उनको इनकी जांच की थी, और जो 50 साल की उम्र से लेडीज या महिलाएं जिनकी उम्र 50 के ऊपर थी उनमें ये बहुत फायदेमंद पाया गया, और जो कैंसर से होने वाली मृत्यु है इस एग्जामिनेशन द्वारा उनमें कम पाई गई, पर जो 50 साल से उम्र से कम महिलाएं हैं उनमें ये इतना फायदेमंद नहीं था। तो इससे हमें ये परिणाम मिलता है कि क्लिनिकल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन जो हमारे जैसे लो एंड मिडिल इनकम कंट्रीज जिन्हें बोला जाता है उनमें ये बहुत एक अच्छी स्क्रीनिंग टेस्ट के द्वारा ये यूज की जा सकती है। नेक्स्ट प्लीज। अब हम जो कुछ कल्पित कथाएं हैं ब्रेस्ट कैंसर के बारे में जो मनगढ़ंत हम अपने मन में बांध लेते हैं कि अगर हम टाइट ब्रा पहने या डिओड्रेंट या परफ्यूम यूज करें, या अबॉर्शन हुआ है जिन महिलाओं का, या जो इम्प्लांट्स यूज करती हैं, या जिनमें केवल एक ही परिवार में कोई मेंबर है जिसे कैंसर हुआ है, तो हम ये सब मानते हैं कि इससे हमें कैंसर होगा। ये बिल्कुल सही नहीं है, ये गलत है और इसको बिल्कुल नहीं मानना है। नेक्स्ट प्लीज। तो अगर आपको आपके स्तन में कोई गांठ लगती है तो ये कैंसर की ही गांठ है, ये भी बिल्कुल गलत है। 8 गांठ, अगर 10 गांठ है तो उसमें से 8 गांठें यूजुअली कैंसर की नहीं होती, पर यदि आपको आपके स्तन में कोई भी गांठ लगती है तो आपको आपके डॉक्टर के पास जाना है, रेगुलर अपना चेकअप करवाना है, और 50 साल की उम्र के बाद आपको मैमोग्राफी भी करवानी है। ये सोच कर नहीं डरना है कि हम डॉक्टर के पास जाएंगे और डॉक्टर हमें क्या बताएगा या कैंसर चलेगा, ये कैंसर के बारे में हमें पता चलेगा, दैट्स नॉट, ये सही नहीं है। हमें अपनी जो हेल्थ है उसकी खुद चार्ज लेनी है और हमें अपने लिए खुद आगे बढ़ना है, खुद ध्यान रखना है, तो ये बहुत जरूरी है। नेक्स्ट प्लीज। पुरुषों को या आदमियों को ब्रेस्ट कैंसर नहीं होता, ये उनमें बहुत कम पाया जाता है, ये सही है, पर उन्हें भी ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है, स्तन का कैंसर हो सकता है। तो अनफॉर्चुनेटली क्या होता है कि जो पुरुष हैं या आदमी हैं उनमें ये इस कैंसर का पता बहुत लेट चलता है, और फिर इनमें बीमारी भी थोड़ी तेज होती है जिसे हम अग्रेसिव कहते हैं, तो इसके कारण जो है इलाज में देरी होने के कारण थोड़ा इसका जो प्रोग्नोसिस है या आउटकम है वो भी पुअर होता है। तो इस बारे में भी जानकारी रखनी है, जो परिवार में पुरुष हैं और स्पेशली जिनको कोई फैमिली हिस्ट्री है उन्हें ये सतर्क रहना इसके लिए भी जरूरी है। नेक्स्ट प्लीज। अगर आपके परिवार में किसी को कैंसर है तो आपको कैंसर होगा ही, ऐसा जरूरी नहीं है, पर यदि आपकी माँ को या आपकी बेटी को, आपकी बहन को या आपकी दादी या नानी को ये कैंसर हुआ है, स्तन का कैंसर हुआ है, तो उनको जिस उम्र में पता चला है इस बीमारी के बारे में उससे एटलीस्ट 10 साल पहले आपको अपनी जांच करानी शुरू करनी चाहिए। तो यदि आप मैमोग्राम कराएं या डॉक्टर के पास जाके जो भी आपको सुविधा हो वो आपको करनी चाहिए। नेक्स्ट प्लीज। ब्रेस्ट कैंसर एक छूत अछूत की बीमारी बिल्कुल भी नहीं है, या कोई भी कैंसर आप किसी को दे नहीं सकते हैं, किसी से आपको लग नहीं सकता, ठीक है। ब्रेस्ट कैंसर या स्तन का कैंसर अपने ही शरीर में कुछ सेल्स होते हैं जो अनकंट्रोल तरीके से अपने आप ही बढ़ने लगते हैं और आपकी जो बॉडी है उसे फाइट नहीं कर पाती, इस कारण कैंसर होता है। ना आप किसी को ये दे सकते हैं अपने परिवार वालों को, ना आपके जो उठने बैठने वाले हैं, ना आप किसी से ये बीमारी, ऐसे छूत अछूत की बीमारी ये बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अगर आपको स्तन का कैंसर होता है तो आपको पूरा ही स्तन निकालना जरूरी नहीं है। अगर आपका अर्ली कैंसर है तो केवल वो गठान निकाली जा सकती है जो आपके बगल में या काख में जो गांठें होती हैं उनका टेस्ट किया जाता है, और अगर आप स्तन बचा के ऑपरेशन करते हैं तो वो भी पूरा स्तन हटाने जितना ही सेफ है, और दिखने में भी कॉस्मेटिकली भी उसका रिजल्ट बहुत अच्छा होता है। तो इसके बारे में भी जागरूक होना बहुत जरूरी है, बहुत एडवांस हो चुकी है ट्रीटमेंट और बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं आपके लिए। नेक्स्ट प्लीज। ब्रेस्ट कैंसर से हम अपनी कैसी सुरक्षा कर सकते हैं या उसके होने से कैसे रोक सकते हैं, तो जैसे मैंने आपको बताया कि अगर हम एक महिला है या बढ़ती उम्र है या आपके पारिवारिक हिस्ट्री है तो इसके बारे में तो हम कुछ नहीं कर सकते, पर जैसे लाइफस्टाइल फैक्टर्स हैं उनको हम बदल सकते हैं और अपने चांसेस जो है कैंसर होने से कम कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लीज।
तो क्या क्या हम अपने बचाव में या अपने रक्षा के लिए हम क्या क्या कर सकते हैं? तो स्तनपान करना ये जरूरी है, ब्रेस्ट फीड एटलीस्ट फॉर 1 ईयर, 1 साल के लिए एटलीस्ट आपने अपने बच्चे को अपना दूध पिलाना चाहिए। फिर जो है आपकी पहला बच्चा जो हो 30 साल के पहले अगर आपको पहला बच्चा होता है तो ये आपको कैंसर से प्रोटेक्शन दे सकता है। और जो गर्भ निरोधक गोलियां हैं उन्हें लंबे समय तक नहीं यूज करना चाहिए। और जब आपकी माहवारी या मासिक बंद हो जाती है तो उसके बाद अपना वजन नहीं बढ़ना देना चाहिए, तो रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। फिर जो हेल्दी फैट्स होते हैं जैसे ऑलिव ऑयल है या मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड जिन्हें बोला जाता है, अपने खाने में इनका यूज जो है हमें ज्यादा करना चाहिए। फिर फल और सब्जियां ज्यादा खाने में ज्यादा इंक्लूड करनी चाहिए। फिर हमें जैसे मैंने आपको बताया एक्सरसाइज या व्यायाम करना एटलीस्ट 3 घंटे के ऊपर हफ्ते में, ये ज्यादा जरूरी है। और अल्कोहल या मदिरा या शराब का उपयोग कम से कम जो किया जाए वो सेहत के लिए हमेशा बेहतर रहता है। नेक्स्ट प्लीज। अब हम थोड़ी आगे आने वाली स्लाइड्स में हम जो है ब्रेस्ट कैंसर का इलाज कैसे करते हैं, उसकी ट्रीटमेंट कैसे करते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। तो जो मेरा मैं आपको केवल एक ओवरव्यू दे रही हूँ, कोई डरने की बात नहीं है, पर जागरूक होना हमारे लिए बहुत जरूरी है क्योंकि आज के समय में ये सबसे महिलाओं में सबसे अधिकतर वाला कैंसर है, तो हमें जागरूक होना बहुत जरूरी है। तो जब आप आपके डॉक्टर के पास जाते हैं, यदि आपको ये बीमारी डायग्नोस हुई हो या इसका निदान हुआ हो और आपको पता चले कि आपके ब्रेस्ट कैंसर है, तो आपका ध्यान रखने वाला केवल एक डॉक्टर नहीं होगा, ये डॉक्टरों की टीम होती है। और डॉक्टर में उसमें एक सर्जन होगा जो आपके ब्रेस्ट सर्जन है या ऑन्कोलॉजिस्ट है, ठीक है। फिर वो अगर उसमें आपको उनको कोई गठान लगती है या कोई अबनॉर्मैलिटी लगती है तो वो आपको पैथोलॉजिस्ट के पास भेजेंगे और रेडियोलॉजिस्ट के पास भेजेंगे, जहाँ पे आगे और जांच होगी। और एक बार आपका ट्रीटमेंट शुरू हो या आपकी सर्जरी हो गई हो, जब रिपोर्ट आ जाता है तो फिर आपको एक मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट जो कीमोथेरेपी के डॉक्टर होते हैं उनके संपर्क में लाया जाता है। उसके बाद में जब जिनमें स्तन बचा के ऑपरेशन किया जाता है या आपकी जो कैंसर है अगर आपके बगल की गांठ में फैल गया हो तो आपको फिर एक रेडिएशन ऑन्कोलॉजिस्ट से भी मिलाया जाता है। और इस पूरे सफर में आपका साथ देते हैं फिजियोथेरेपिस्ट, न्यूट्रिशनिस्ट, काउंसलर्स और ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट, जो पेशेंट को अपनी पूरी जो स्ट्रेंथ है वो रीगेन करने में मदद मिलती है। नेक्स्ट प्लीज। अभी जो ब्रेस्ट कैंसर की जैसे मैंने आपको बताया कि डॉक्टरों की टीम होती है, वैसे भी जो ट्रीटमेंट है इसके भी 2 भाग होते हैं। एक जो है आपको लोकल ट्रीटमेंट दी जाती है ताकि बीमारी जिस जगह पे है जैसे स्तन में है तो वहीं पे वापस ना आए, उसके लिए सर्जरी की जाती है और रेडियोथेरेपी या लाइट दिया जाता है। और दूसरी है जिसको हम बोलते हैं सिस्टमिक थेरेपी। तो कभी क्या हो सकता है कि जो कैंसर के सेल्स हैं वो हमारे रक्त में या हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में फैल सकते हैं, तो उसके लिए हम उससे फाइट करने के लिए कीमोथेरेपी देते हैं, हार्मोन थेरेपी देते हैं और एक टारगेटेड थेरेपी नामक एक इलाज है जो जिसका भी उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्लीज। अब सर्जरी, हम सर्जरी या ऑपरेशन क्यों करते हैं? ताकि हम उस बीमारी को जड़ से हटा सकें, तो हम उसको आपके शरीर से पूरा निकाल देते हैं और जो बगल में गांठ में अगर फैला हो तो उसको उसे भी निकाला जाता है। तो 2 प्रकार की सर्जरी है जिन्हें हम मैस्टेक्टमी कहते हैं या फिर एक जो है ब्रेस्ट कॉन्जर्वेशन सर्जरी जिसमें केवल जो ट्यूमर की गांठ होती है वो निकाली जाती है, आपकी बगल की गांठें या काक की गांठें टेस्ट की जाती हैं। और जब भी स्तन बचा के ऑपरेशन किया जाता है तो रेडियोथेरेपी या रेडिएशन लेना या लाइट लेना अनिवार्य है, इट कैन नॉट बी अवॉइडेड, तो ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट प्लीज। अब ये सिर्फ केवल जानकारी के लिए है, इससे डरना कुछ नहीं है, पर हमें भी पता होना चाहिए कि अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो क्या क्या ट्रीटमेंट है। तो अगर आप अर्ली ब्रेस्ट कैंसर है जो आपकी गांठ बहुत छोटी है तो आपको डायरेक्ट सर्जरी के लिए एडवाइस किया जाएगा और उसकी ट्रीटमेंट जो है उसके बाद आपको बताई जाएगी। और जो हम जिसे लार्ज ऑपरेबल ब्रेस्ट कैंसर कहते हैं, जैसे आपके स्तन के हिसाब से वो गांठ शायद थोड़ी बड़ी हो या तो फिर आपको सर्जरी के लिए भी बोला जाएगा या तो कभी आपको कीमोथेरेपी देके वो गठान छोटी करने की एडवाइस दी जाएगी और उसके बाद ऑपरेशन की सलाह दी जाएगी। और अगर आपका कैंसर जो है वो आपके स्तन में एडवांस है जिसे लोकली एडवांस ब्रेस्ट कैंसर कहते हैं, तो फिर आपको कीमोथेरेपी देके ये गठान पहले छोटी की जाती है और फिर सर्जरी की जाती है ताकि आपको इससे ज्यादा से ज्यादा फायदा हो सके। नेक्स्ट प्लीज। अभी ये बहुत इम्पोर्टेंट है और महिलाओं को उनके लिए क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं ये जानना बहुत जरूरी है। तो हमेशा आपका पूरा स्तन निकालने की जरूरत नहीं होती है और ब्रेस्ट बचा के भी ऑपरेशन करना उतना ही सेफ है। और आजकल प्लास्टिक सर्जरी से बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आपका स्तन दोबारा भी बनाया जा सकता है।
हमारे देश में जो है महिलाएं वो अपनी इलाज में कभी कभी या अपने जो ट्रीटमेंट है उसका डिसीजन मेकिंग में इतनी इन्वॉल्व नहीं होती, क्योंकि कभी कभी हम फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं होते। पर परिवार को भी ये समझना चाहिए कि उन्हें उनके ट्रीटमेंट में इन्वॉल्व करना चाहिए और उन्हें पूरी तरह से अवेयर होना चाहिए, जागरूक होना चाहिए, ताकि वो अपनी अपने आप की भी बेहतर से बेहतर हेल्प कर सके। नेक्स्ट प्लीज। कीमोथेरेपी क्यों देते हैं हम? तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि कभी कभी कैंसर के सेल्स हमारे रक्त में हो सकते हैं, तो सिस्टमिक सर्कुलेशन से जो कैंसर के सेल हो उन्हें मारने के लिए कीमोथेरेपी दी जाती है। तो कीमोथेरेपी कब कब दी जाती है? अगर आपका ट्यूमर 1 सेंटीमीटर से ऊपर है, आपके बगल के गठान में कैंसर पाया गया हो, या आपका हॉर्मोन नेगेटिव कैंसर हो, तो आपको कीमोथेरेपी दी जाती है। नेक्स्ट प्लीज। अभी हम जैसे मैंने आपको पहले बताया कि सर्जरी के क्या फायदे हैं, कीमोथेरेपी के क्या फायदे हैं, वैसे रेडियोथेरेपी के क्या फायदे हैं। तो रेडियोथेरेपी से आपकी बीमारी उसी जगह पे वापस ना आए, इसलिए लाइट या रेडिएशन दिया जाता है। और आजकल इसमें भी बहुत सारे एडवांसेस हो चुके हैं, तो पहले काफी लंबे समय तक दी जाती थी और अब कम से कम समय में भी आपको उतना ही फायदा होता है। तो रेडियोथेरेपी कब कब दी जाती है? जब भी आपका स्तन बचा के ऑपरेशन हुआ हो, या आपका ट्यूमर 5 सेंटीमीटर से ऊपर हो, या आपकी बगल की गांठ में ट्यूमर फैला हो या कैंसर फैला हो, या आपको लोकली एडवांस ब्रेस्ट कैंसर हो, तो आपको ये बीमारी मतलब आपको रेडिएशन जो है, लाइट जो है, वो लेना अनिवार्य है, जरूरी है। नेक्स्ट प्लीज। एक ये हार्मोन थेरेपी करके मेडिसिन होते हैं, आपको बस अवेयर होना है कि 35 से 40% जो कैंसर होते हैं वो हार्मोन पॉजिटिव कैंसर होते हैं। और आपके लिए इसको आपको एक टैबलेट दी जाएगी जो 5 साल या 10 साल तक आपको लेनी है। पर इसका फायदा ये है कि आने वाले 10 साल तक वो आपको कैंसर से बचा के रखता है। तो यदि आपको हार्मोन पॉजिटिव कैंसर है, तो आपको एक टैबलेट भी दी जा सकती है। नेक्स्ट। अभी ये केवल आपको पता होना चाहिए कि टारगेटेड थेरेपी नामक भी एक इलाज है जो अवेलेबल है। तो ये सिर्फ 20% जो ब्रेस्ट कैंसर होते हैं उनमें ये जीन पाया जाता है, हर्टू न्यू जीन, जिसके लिए टारगेटेड थेरेपी दी जाती है। तो जैसे हमें सर्जरी से 75% बेनिफिट होता है, अगर आप कीमो लेंगे तो और 10 से 15% आपको इसका फायदा होगा, और यदि आप टारगेटेड थेरेपी लेते हैं तो 8 से 10% और आपको इससे फायदा होता है। तो ये हमें बस जानकारी होनी चाहिए कि ये सब इलाज जो है अवेलेबल है, और आपको अगर आपको जरूरत हो तो आपको ये एडवाइस किया जाएगा। नेक्स्ट प्लीज। जैसे आप देखेंगे जितना अर्ली स्टेज में डिटेक्ट होगी बीमारी, उतना आपका आउटकम जो है, जो इलाज है, वो बेहतर हो पाएगा और आपकी जीवन लंबी हो जाएगी। तो हमें इसीलिए अपने लिए सतर्क रहना बहुत जरूरी है कि हम अगर स्टेज 1 का कैंसर है तो 90% के ऊपर आपकी सर्वाइवल होती है, और जैसे जैसे स्टेज बढ़ता है तो वैसे वैसे जो है सर्वाइवल के चांसेस भी कम होते हैं। इसलिए ये जागरूकता बहुत जरूरी है, और केवल अक्टूबर के महीने में नहीं, पूरे साल हमें इससे अवेयर रहना है। नेक्स्ट प्लीज। तो जैसे मैंने आपको बताया, बस थोड़ा समराइज करेंगे कि जो ब्रेस्ट कैंसर है वो एक बहुत मतलब जो दूसरे कैंसर के कंपैरिजन में आपका इससे बहुत बेहतर इलाज हो चुका है, इसमें बहुत रिसर्च हो चुकी है, और आपके जो है इससे बचने के चांसेस भी बहुत हाई हैं। पर आप अर्ली डिटेक्ट करेंगे, लेट नहीं जाएंगे आपके डॉक्टर के पास, तो आपको उतना ही फायदा होगा। डर के घर पर नहीं बैठना है, यू हैव टू रीच आउट, यू हैव टू गो टू योर डॉक्टर, ताकि आपकी कोई मदद कर पाए। फिर जो भी कैंसर के लक्षण हैं, आपको उसे अनदेखा नहीं करना है। अगर आपको गांठ लगती है, ये जो मैंने आपको पहले लक्षण बताए हैं कैंसर के, उनमें से कोई भी आपको पता चले तो आपको आपके डॉक्टर के पास जाना है। और बाकी जैसे मैंने आपको बताया, ब्रेस्ट कैंसर के बारे में या ब्रेस्ट के बारे में खुद अवेयर रहना है, जागरूक रहना है, अपने स्तन का खुद जांच करना बहुत जरूरी है, और हमेशा ही पूरा स्तन निकालने की जरूरत नहीं होती यदि आपको ब्रेस्ट कैंसर का डायग्नोसिस हुआ हो तो। ब्रेस्ट बचा के भी ऑपरेशन होते हैं, और अगर हम समय सही समय पर हम ट्रीटमेंट लेंगे तो हम क्योर जो है वो बिल्कुल पॉसिबल है, इलाज बिल्कुल पॉसिबल है, और आपको ज्यादा से ज्यादा मदद मिल सकेगी। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो एक जो है, हम अपने आप को इसके बारे में जागरूक कर सकते हैं, अपने जो आसपास वाले हैं उन्हें इससे जागरूक कर सकते हैं, पर इसे कलंक नहीं समझना है। जिन्हें ये बीमारी हो जाती है उनको अपने से अलग नहीं करना है, उनकी सहायता करनी है,
उन्हें ठीक होने में मदद करनी है और अपने जो आसपास के लोग हैं उनमें भी जागरूकता बढ़ाना बहुत जरूरी है और परिवार इसमें एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यदि किसी महिला को या परिवार के किसी भी मेंबर को कैंसर होता है तो उनका परिवार जो है उनके लिए उस वक्त बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। आपको अपने परिवार का साथ देना बहुत जरूरी है। धन्यवाद। थैंक यू सो मच डॉक्टर कुरातुलेन, आपने बहुत अच्छे से हमें सब समझाया जो भी साइंस है सिम्टम्स है और डॉक्टर ने काफ़ी सही बताया है कि एज अ वुमन टेक चार्ज ऑफ योर हेल्थ। आप ज़्यादा इन्वॉल्व रहे, आप जितना डरो मत, जागरूक रहोगे उतना आपके लिए अच्छा है। और शी राइटली सेड कि सिर्फ अक्टूबर नहीं पूरे साल हमें जागरूक रहना चाहिए। एज ऑडियंस आप जो भी देख रहे हैं आज ये, प्लीज़ आप अपने परिवार में या आप जिनको भी जानते हैं उनके साथ शेयर कीजिए। आपके पास कोई क्वेश्चंस है अभी आप कमेंट्स में डाल सकते हैं तो डॉक्टर आपको उनका जवाब दे सकते हैं। तब तक आई हैड अ क्वेश्चन इफ आई कैन आस्क। श्योर, प्लीज। व्हाट इज द सर्वाइवल पीरियड फॉर अ ब्रेस्ट कैंसर पेशेंट? हाँ, पर सर्वाइवल डिपेंड ऑन द स्टेज एट विच यू आर डायग्नोस्ड। सो लाइक आई हैड शोन यू इन द स्लाइड, सो इफ इट इज लाइक प्री कैंसर, से इफ इट इज डीसीआईएस और इट इज वेरी अर्ली स्टेजेस ऑफ योर कैंसर, देन द सर्वाइवल इज एज गुड एज 90% एंड अबव, 95 एंड अबव। बट देन एज इट बिकम्स स्टेज टू, इट कम्स डाउन टू 80%। इसलिए अर्ली डिटेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट। And if like we don't currently have a national screening program, but work is going on that. So once that comes, then things may change. But at this point, it is very important to be aware. And so if it is detected early, then your survival is great because there is a lot of research that has gone into breast cancer and very aggressive management is being done. So the survival is excellent, like 80% and above. But provided it is detected early, and of course, then as the stage increases, then the survival decreases. So early detection is the key. Okay, I had a question for Dr. Kurtulain. So a lot of patients, you know, the first time they come in contact with breast cancer is when they have pain. Right. And eventually they report it to a doctor or to somebody. But what is the period of pain that is critical for detection in a timely manner? Is it like having 1 month of pain or 6 months of pain? No, so it becomes dangerous. Right. So if they is having pain is actually very rare. Usually they will first notice a lump, and what I commonly see in the clinic is they come to us saying that the lump was painless, so I didn't do anything about it. Right. So that's what I wanted them to take away from this talk, is that if it is painless, that's when you should be alarmed and you should see your doctor. So usually if pain in breast cancer is usually seen in the very advanced stages, when it is a locally advanced breast cancer and your nerves are impinged, then you can have pain. But usually the earlier signs you will pain is usually associated with benign breast diseases. So I want like the ladies more and more, because we get a very young population, they have children going to school or they are working themselves and they don't pay attention to their own health. So that I think is what needs to change, and they need to be more aware. Like I've seen really educated people and pilots and women pilots who've come, and so we just need to, I'm not saying one particular sector, but we just need to make sure that at all levels we create an awareness so that they seek help at earlier the better, because there's a lot of treatment available and extensive research has gone into breast cancer. Okay, so what you're saying is that identification of lumps or checking for lumps almost is more important than anything else in self-examination. Right, absolutely. You may not have pain. Yes, and you should do it at least once a month, once a month. Okay, that's a good suggestion. Second question I had was, you mentioned obesity. Nowadays, yes. Obesity is mostly related to a lot of people having diabetes and cholesterol. How do these diseases affect chances of breast cancer or, treatment options for breast cancer? Yeah. So obesity, one thing is even a risk factor for getting breast cancer, because there is more fat, there is more estrogen in the body. So there is more hormone stimulation, and that puts you at a risk of getting breast cancer. Then again, like you mentioned, with obesity come other health problems. So then treating, if you've got a bigger disease, like if you're dealing with a cancer, then treating that also, your fitness for surgery and a lot of other aspects, or how you will be given radiotherapy, all of that gets affected. So obesity is really a big issue, and we should avoid, especially post-menopausal obesity should be avoided
and regular exercises should, you know, be included in a woman's lifestyle on a regular basis. Okay, so that actually explains, because sometimes we, for almost every condition nowadays, you hear that obesity is bad for you. Absolutely. But as you mentioned, you know, it generates more hormones, and it has a direct link to why there are more breast cancer cases. Krishna, you had a question from someone? Yeah, so there's a question from someone. Is this cancer possible in young girls from 14 to 20 years of age? So this is very rare. It does happen, but it's extremely rare. So it is usually breast cancer is a cancer of the older age group. But when there is a genetic history or there is certain family history, or the child may just have a certain genetic abnormality on his own, then yes, a young girl as young as 14 and 20 years can also get breast cancer. Yes. But usually who have family history or a genetic abnormality. Right. Okay. And then I had another question. What is your suggestions for frequent mammograms for women that have a history of having breast cancer in their family? Let's say their mother or their sisters have. Right. So, so along with regular breast self-check, you should also see you should have a clinical breast examination, and you should have a mammogram once a year. If you have family history of breast cancer, then like I mentioned in one of my slides, if you are a sister or mother or aunt, maternal aunt, which is your mom's sister, has got cancer, then at the age at which they were diagnosed, you need to start screening yourself 10 years before that. So if they were diagnosed at 40 or 50, she was diagnosed at 50, you need to start screening yourself at 40. If she was diagnosed at 40, you need to start screening yourself at the age of 30. So you need to have an annual mammogram and a clinical breast examination as well. Okay, so that's very important. And then are there any precautions or any prevent, any proactive measures they can get to get tested for genetics as to the chances of them getting breast cancer because the family member had a cancer? Yes, so genetic testing to do that. Right. So we generally refer to a genetic clinic where there's a counselor. So you're counseled about it, your family history, a pedigree chart is made. And then if you fall, like if there are more than one, like sometimes if you have just one family member, then that index patient needs to be checked for the first for the genetic abnormality, and then the family member can be checked. But if there are more than one family member and you have also been either diagnosed or you have a very close relative who has been diagnosed with breast cancer, then you need to have a genetic testing done. But we do it through a genetic counselor, and it can be done even in your own clinic as well. Then there are, like, you know, blood tests or a DNA test is performed at, and, you know, the genetic abnormalities can be picked up. Yes. Okay. So that is very helpful because obviously if a family, there is family history, the chances are higher, so I think that helps people a lot. Right. Yes, so people should take advantage of the DNA testing. It's available everywhere now, you know, so. Absolutely, yes. Right, right. But along with that, I mean, they have to be counseled. With, that is, yes. It is, you know, not very easy for the family to go through it. Yes. So yes. Then counseling is done before that, yes. Yes. Okay. Krishna, any question? Yeah, one more question. Sorry, we are bombarding you with questions. But so what are the chances of relapse in a breast cancer patient, and is there a possibility to prevent it, or what can cause a relapse? So there are every case is different, but all the modalities of treatment you have to take. So surgery is a part of it, chemotherapy is a part of it, radiation is a part of it. If required, targeted therapy is going to be a part of it. If you've taken all the modalities of treatment, then that lowers your risk. However, having said that, it is depends. So your risk of recurrence or relapse is at the stage at which you are diagnosed. So if you are diagnosed at your advanced stage, then again, your prognosis, like I said, becomes poor. But if you were diagnosed at an earlier stage, then your chances of relapse are lesser and lesser. So everything depends upon your early detection of the tumor. So, you know, that is very important. And of course, you have to take all the treatment that has been advised, which is pertaining to your cancer. That has to be taken, whether it is chemotherapy, whether it is surgery, hormone therapy, all of the modalities have to be that are applicable to that patient have to be taken. And that reduces your chance of relapse. Okay. Related to that question is if you have surgery
cases that have surgery, yes. If the diagnosis was done at a later stage, which meaning, you know, the cancer has spread, right. That is where you do more radical surgery because the cases were diagnosed late. So right now there has been a major shift in performing surgeries. So earlier, you know, when breast cancer and when the research had begun, we were doing more extensive surgeries. But now what we will do is we will give chemotherapy, reduce the tumor burden. So we downstage or downsize the disease. And then we will do surgery so that we don't have to do an extensive surgery. So the treatment in breast cancer now has really evolved. And from, you know, if you look at from the 70s to now, we have come a long way. And there has been a paradigm shift in the, you know, in the surgeries and in the treatment of breast cancer, even as far as chemotherapy drugs are concerned. There has been major breakthroughs and a lot of treatment is available. So people should take advantage of that, really. Okay, so sometimes when we look at treatment options, we try to think, we think that it's either chemo or either surgery, depending on the condition. But right. What you're saying is that it is actually a combination of both. Correct. That's absolutely what the medical science has evolved into, which right. is better for the patient because initially there were more cases of radical surgery, but now you're able to minimize that with the use of chemo. Right. So it's and a combination. Yes, and with the help of plastic surgery, breast can be reconstructed as well. And, you know, more and more women need to be aware about that option as well. Right. Although it's expensive, that is now an yes. option for people that can afford right. Plastic surgery. Okay. All right. Any other questions, Krishna? No. Okay. If anyone still has a question, you can post it now. Later on. Yeah. Okay. Thank you so much, Dr. Kuratale. Thank you for answering all the questions and sparing time today for this session. It was very helpful and very useful, and you explained it extremely well. So thank you so much for that. Also, I'd like to mention she was one of the winners in our Run for Breast Cancer Marathon. Oh, well, congratulations. Thanks for participating. But as you mentioned in the beginning, we should not be aware of these things only in October. This should be an annual awareness for everybody. So thank you very much for your time and thank your you. Thank you. Also wanted to go ahead. Sorry. On behalf of the PJMF and RFC team, I would like to thank and a big shout out to RNGPIT College Bardoli for your kind support for handling the back end of Facebook and YouTube Live for two consecutive years, and it has gone so smoothly. Thank you so much, Dr. Latesh V. Chaudhary, who is the principal of the college, Mr. Vivek Joshi, professor of Computer and Engineering Department, Bhagyashree Patel, ma'am, who is the professor of Computer and Engineering Department. Thank you so much for handling our back end. It has been very helpful. I don't think we would be able to handle it ourselves. And thank you everyone else for joining us. Keep sharing this video with others. And if you have more questions and queries, you can visit our website or you can call on the number which is flashing on the screen. And yeah, thank you so much. The donation link is there in the comment section. If anyone wants to donate, you can definitely go ahead and donate. Yeah, the video is available on our Facebook page if you want to share. In closing, thank you again, Dr. Kuratalein. Thank you, Krishna, and the other team members at RFC and PJMF in Surat. Thank you, Bhagyashree. Thanks, everyone, and stay safe. Thank you.